नमस्कार दोस्तों मैं महेश एस के डायमंड ब्यूटी से और आज मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ शानदार दिखने वाली डिजाइनर कुर्ती के बारे में मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको कटिंग के बारे में बताया था आज मैं इस डिजाइनर कुर्ती की स्टिचिंग के बारे में आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा आप घर पर बड़ी आसानी से ऐसी कुर्ती बना सकते हैं जो पहनने के बाद बहुत ही अच्छी लगती है तो चलिए बात करते हैं स्टिचिंग के बारे में तो अपने मेन फ्रंट के लिए सबसे पहले हमें इस साइड की ब्लैक पाइपिंग बनानी है और बैक का नेक अपना उसके लिए और स्लीव्स के लिए हमें ब्लैक पाइपिंग बनानी है और ये फ्रंट अपना इस साइड से ब्लैक है तो नेक के लिए हमें ग्रीन पाइपिंग बनानी है तो पाइपिंग मैंने बना ली है ब्लैक कलर में और ग्रीन में भी जो अपना ब्लैक फैब्रिक है एक साइड का उस पर मैंने ग्रीन पाइपिंग लगा के तैयारी कर लिया है और जो ग्रीन फैब्रिक है उस पर हमें ब्लैक पाइपिंग लगानी है बैक के नेक में भी लगानी है और स्लीव्स में भी लगानी है तो पाइपिंग मैंने लगा ली है फ्रंट में और साइड फ्रंट में भी लगा ली है इसी तरह मैंने स्लीव्स और बैग के नेक में भी लगा लिए हैं अब हमें इन दोनों फैब्रिक को वापस ज्वाइंट करना है तो जिस तरह हमने कटिंग की थी डबल फोल्ड में अपने फैब्रिक को उसी तरह हमें डबल फोल्ड में कर लेना है और आर्म होल की तरफ से इसको मैच कर देना है इस तरह से बिल्कुल बराबर सेट करके हमें मार्क कर लेना है ताकि अपने नेक में कहीं फोल्ट न हो बिल्कुल बराबर स्टिचिंग आए और बराबर फिटिंग हमारी रहे तो बिल्कुल नेक पे सेंटर पे एकदम सही मार्क करके हमें दोनों फेब्रिक को स्टिच कर लेना है तो स्टिचिंग अपने हो गई है दोनों फ्रंट वापस अपने स्टिच हो गए हैं तो फ्रंट अपना तैयारी हो गया है तो नेक की स्टिचिंग अपने हो गई है उसके बाद जो हमने कटिंग के वक्त फाइव पंच चौड़ाई की ब्लैक पट्टी कटिंग की थी उन सभी पट्टी को मैंने स्टिच करके जॉइंट कर लिया है और इसी तरह हमें जो थ्री इंच की ग्रीन कलर की कटिंग की थी पट्टी वो भी जॉइंट कर लेनी है अब इनको अपोजिट साइड से फोल्ड करके हमें एक स्टिच कर लेनी है पूरे पे और फिर इसको फोल्ड कर लेना है तो मैं स्टिच करता हूँ अंदर की तरफ सीधी साइड है और अपोजिट साइड से फ़ोल्ड करके हमें स्टिच करना है तो स्टिचिंग करने के बाद मैंने इस फैब्रिक को फ़ोल्ड कर लिया है राइट साइड से बाहर की तरफ निकाल लिया है और जहाँ से हम स्टार्टिंग करेंगे वहाँ से हाफ इंच से ज़्यादा मैंने अंदर फ़ोल्ड कर दिया है ताकि अपने धागे निकलते हुए ना रहे और बिल्कुल सेंटर पे हमें एक स्टिचिंग करनी है और प्लेट्स डालते हुए करनी है हाफ इंच के अप्रोक्स एक प्लेट हमें डालनी है बिल्कुल नजदीक नजदीक तो प्लेट्स डाल के मैंने अपने पट्टी को तैयार कर लिया है एक तरह से रिबन बन गया है ये और इसी तरह से ग्रीन कलर वाला भी जो कम चौड़ाई का कटिंग किया था वो भी अपने बन के तैयारी हो गया है अब इसको हम अपने मेन फैब्रिक पे लगाएंगे तो ये अपना रिबन है और ये फ्रंट है फ्रंट में हम लगाएं। उससे पहले हमें फ्रंट और बैक को अपने शोल्डर की तरफ से जॉइंट कर लेना है ताकि बाद में लगाने में कोई परेशानी ना हो तो बैक में भी मैंने पाइपिंग लगा ली है नेक पे छोटा नेक है थ्री इंच का कटिंग किया था हमने तो इनको हम शोल्डर की तरफ से ज्वाइंट कर लेते हैं तो फ्रंट और बैक हमारा ज्वाइंट हो गया है शोल्डर से अब हमें जो रिबन बनाया है हमने ब्लैक कलर का ऊपर से हमने फोल्ड करके बनाया था हाफ इंच अंदर की तरफ ताकि धागे नहीं निकले अब इसको हमें लगाना शुरू करना है इस तरह से हम लगाएंगे कि पाइपिन से पॉइंट टू फाइव इंच हमारा दूर रहे तो हमारी पाइपिन भी शो हो और रिबन भी शो हो ऐसा ना हो कि पाइपिंग हमारी नीचे इसके सेट हो जाए तो दिखाई न दे और शोल्डर के पास से अंदर की तरफ फोल्ड करके मैं लगाना शुरू करता हूं तो ब्लैक कलर का रिबन अपने लग गया है और इसको मैंने नीचे इस तरह से पूरा किया है फिनिश कि अपना जो मार्जिन का मार्क है अपोजिट साइड से मैंने बाहर की तरफ उठा लिया है तो इसके अंदर अपने फोल्ड और रिबन ना जाए क्योंकि अगर अंदर की तरफ तक रिबन चला जाएगा तो फिर नीचे की जब हम स्टिचिंग करेंगे तो उसमें परेशानी आएगी तो इसको हम लगाएंगे जो ब्लैक फैब्रिक है अपने उसमें तो इस तरह से ये सुंदर लगेगा तो जिस तरह से ऊपर से हमारा अंदर की तरफ फोल्ड किया हुआ है धागे निकलते हुए नहीं है तो हाफ इंच की दूरी रख के मैं लगाना शुरू करता हूँ तो मुझे उम्मीद है आपको आसानी से दिख रहा होगा ब्लैक फेब्रिक में अपने ग्रीन कलर का रिबन लग गया है और इसी तरह मैंने स्लीव्स में भी अपने ब्लैक रिबन लगा के स्लीव्स को भी तैयारी कर लिया है तो अब हमें स्लीव्स अपने आर मोल में लगानी है नॉर्मली इसी तरह हम लगाते हैं तो मैं लगा के अपना सूट तैयारी कर लेता हूँ अगर स्लीव्स लगाना और साइड स्टिचिंग करना आपको देखना है तो मेरे और भी जो वीडियो आए हुए हैं उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आप डिटेल से देख सकते हैं तो देखिए कुर्ता अपना बन के तैयारी है ब्लैक फैब्रिक में ग्रीन रिबन और ग्रीन फैब्रिक में ब्लैक रिबन इस तरह से बहुत ही सुंदर हमारा कुर्ता बनके तैयारी हो गया है नीचे से मैंने फ़ोल्ड कर लिया है और थोड़ा ब्लैक रिबन जो बचा है मेरे पास वो मैं नीचे बॉर्डर में लगा दूंगा तो नीचे से भी अपना बहुत ही सुंदर बन जाएगा पूरा कुर्ता तो फोल्ड करके अपने धागे निकलते हुए ना रहे इस तरह हमें लगाना है तो नीचे भी अपना बॉर्डर लग गया है तो इस तरह से पूरा कुर्ता बन के तैयारी है मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरे आगे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे धन्यवाद